हमें हिचकी क्यों आती है और इससे निजात कैसे मिल सकती है? हम सबको वक़्ता फ़ौक़ता हिचकी आती है और बाज़ औक़ात उन पर काबू पाना मुमकिन नहीं रहता है। इंसानी जिस्म में पर्दान शिकम डायाफ्राम का गैर इरादी तौर पर झटके से साकड़ने के अमल को हिचकी कहते हैं। पर्दान शिकम जिस्म का वो अज़ला कहलाता है जो आपके सीने को आपके पेट से अलग करता है, जो हमें सांस लेने में अहम किरदार अदा करता है। जब यह गैर इरादी तौर पर झटके से साकड़ने के अमल वक़ू पज़ीर होता है तो इसके बाद गले में आवाज़ की हड्डियाँ भी एक लम्हे के लिए अचानक बंद हो जाती हैं।